अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेक इनसाइड मिक्स यूट्यूब चैनल। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। आज हम रिव्यू करेंगे और उसको एक पुराना हमारे पास ये टेप रिकॉर्डर भी है, एफएम प्लेयर भी है, एफएम रेडियो जो चलता है, और उसके अलावा इसमें कैसेट वगैरह भी चलाते हैं, हम रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं और माइक लगा के इसमें हम वो एज अ स्पीकर यूज़ कर सकते हैं। अब ये इसमें थोड़ा सा इशू है, पहले चेक कर लेते हैं कि इसमें हमारे पास बैक साइड पर एक इलेक्ट्रिक सेल रखते हैं और यहाँ पर एक केबल लगती है इलेक्ट्रिक, और उसका पॉइंट हमारा अंदर गया हुआ है। पहले इस पॉइंट को यहाँ से बाहर निकालते हैं। इसके लिए हम तमाम उसके बोर्ड्स खोलने पड़ेंगे। इस फ्यूज जितने भी हैं वो निकालते हैं बाहर। बहुत हार्ड हुए पड़े, उनके काफ़ी अर्से से ये इस्तेमाल में नहीं आई और इसका इस दौर में इस्तेमाल करने के लिए नहीं गिरा। ये हमको टेप आ गई। पहले इसका ये पॉइंट बाहर निकाल लेते हैं। इसके लिए हमें पॉइंट दिया हुआ है। ये 220 वोल्ट हम डायरेक्ट करंट देंगे। ये इसको हम 220 वोल्ट कर देते हैं। करंट दे दिया इसको हमने। अब चेक करते हैं ये ऑन हुई कि नहीं हुई। नहीं, ये इसमें नहीं है, इस करंट के ऊपर ऑन नहीं हो रही। इसका लगता है वायरिंग का इशू आया हुआ है। नहीं जी, ऑन तो नहीं हो रही। इसकी भी हम इसके पार्ट्स निकाल लेते हैं क्योंकि इसमें वर्किंग कंडीशन में नहीं है। इसमें 2 स्पीकर लगे हुए हैं। हम पार्ट्स इसके वो खोल लेते हैं। जिसमें 2 स्पीकर थे और जो इसमें लाइटिंग दी हुई है। लाइटिंग हम आपको डायरेक्ट चला के चेक कर देते हैं।
नेक्स्ट हम चेक करते हैं इसकी इसकी एफएम की मूवमेंट है रेडियो की, हमने निकाल दिया, तोड़ दिया ऐसे। इसका हेड है जहाँ से ये चलना शुरू होती है, उसमें रीड करता है ये। इसका कैसेट का ये प्रोसेसर खोल लेते हैं। और इसकी मोटर्स को हम डायरेक्ट ला के चेक करते हैं कैसेट की मोटर में। ये हिस्सा खराब हो गया हमारा। इस पे मोटर दी हुई है। मोटर चक्कर तो जट चल रही इसके लिए इसको हम 9 वोल्ट है, 9 वोल्ट से बंद देते मोटर को। मोटर चल रही है। चलिए जी, इससे हम कोई और चीज़ बनाएंगे। इसका एक ट्रांसफार्मर दिया हुआ है और इसके अलावा ये इसके स्पीकर साइड पर करते हैं। इसके अलावा इसमें कोई और मोटर नहीं दी हुई। इसके छोटे छोटे पार्ट्स दिए हुए हैं, इसकी गाड़ियाँ दी हुई हैं जिस पर बड़ी कैसेट मूव होती है। इसका ये वाला बोर्ड भी खोल लेते हैं और इसके नीचे देखते हैं कुछ और शायद कुछ चीज़ दी हुई है। ये पहले दौर में जब ये इंटरनेट की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं थी, ये टेप और इस तरह की एफएम रेडियो वगैरह बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाते थे। जैसे जैसे हमारा सोशल मीडिया आम होना शुरू हुआ, जिसमें इंटरनेट की वजह से मोबाइल और ये गैजेट्स आना शुरू हुए, इन चीज़ों की डिमांड अब ना होने के बराबर है। ये सही मेन बोर्ड है, इसमें कॉइल दी हुई है। इसके अलावा इसमें एक ये ट्रांसफार्मर दिया हुआ है, इसमें निकाल लेते हैं भाई। ट्रांसफार्मर से दिया है। ट्रांसफार्मर बेसिकली जो है इस पर इसका डाटा नहीं लिखा हुआ, लेकिन ये होता है कन्वर्ट करता है डाटा को। ये सब पूरा ट्रांसफार्मर है। ये यहाँ पर फुल टेप खोल दिया सारा, इसके पार्ट्स अलग कर दिए। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, जिसमें हमने पूरी एक टेप को खोल के पार्ट्स अलग किए हैं। ट्राई तो की इसको चलाने की, लेकिन ये चली नहीं।
तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह कोशिश करेंगे तो इस तरह की और अच्छी चीज़ आपके लिए लेके आएँ। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो उसको लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। शुक्रिया।